अस्सलामुअलैकुम। आज का लेक्चर सैमसंग गलेक्सी A02s। एक भाई ने कमेंट किया है, उनकी डिमांड है कि सैमसंग गलेक्सी A02s का जो साउंड सिस्टम है उसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बोनी को ओपन किया, मोबाइल फ़ोन सॉल्यूशन के अंदर जाना है, आगे हार्डवेयर सॉल्यूशन को ओपन करना है। हार्डवेयर सॉल्यूशन को ओपन करके हमारा जो मॉडल है वो है सैमसंग का, तो आपने सैमसंग को ओपन कर लेना है। आगे है गलेक्सी A02s, तो ये आपकी सीरीज़ आ गई है ACEF, मतलब जो भी आपने इसमें से निकालनी है वो आप निकाल सकते हैं। तो हमारी सीरीज़ A सीरीज़ है। अभी इसमें से उन सैमसंग गलेक्सी A02s, ठीक है, ये A02s का दो है, SMA022 और SMA025। तो इसका फिर्मवेयर जो होता है वो आप, अगर आपको नहीं पता तो आप गूगल से भी इस चीज़ को सर्च कर सकते हैं। ठीक है, कैसे सर्च करना है, आपने लिखना है सैमसंग गलेक्सी A02s, आगे आपने लिखना है फिर्मवेयर, इसको सर्च करना है आपने। जैसे सर्च करेंगे तो ये आगे पूरा एक मॉडल आ गया, उसका फिर्मवेयर SMA025, ठीक है, A025 है। तो ये चीज़ आपने इधर ओपन करनी है, सैमसंग गलेक्सी ये है A025, ठीक है। ये वाला जो है ये आपका सैमसंग गलेक्सी A02s है। इसको ओपन किया, जैसे मैंने इसको ओपन किया तो इसके आगे PDF फाइल है। तो डिमांड है माइक स्पीकर और एयर स्पीकर की, तो मैं इस चीज़ को ओपन कर लेता हूँ। तीन चार सेकंड के बाद ये फ़ाइल ओपन हो जाती है। उसके बाद इसका मैं एक जो कंपोनेंट नेम है एक वो फ़ाइल ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि कंपोनेंट नेम की वजह से आपको पहचान होती है कि ये कौन सा आईसी है और ये वाला कौन सा आईसी है। जिनका तजर्बा होता है उनके लिए तो मुश्किल नहीं है, जो बिगनर होते हैं उनके लिए ये बहुत ही कह लें कि ज़रूरी चीज़ है। उसके बाद अपने एक डायोड वैल्यू सनशाइन मल्टीमीटर मेरे पास इस्तेमाल होता है, तो मैं उसी चीज़ को ओपन कर लेता हूँ। आपके पास जो भी मल्टीमीटर होगा आपने उसके रिलेटेड इधर से मल्टीमीटर ओपन करना है। तो मैं सनशाइन के एक मल्टीमीटर की फ़ाइल एक डायोड वैल्यू की ओपन कर लेता हूँ। शायद किसी इशू की वजह से वो फ़ाइल ओपन नहीं हो पा रही। ओके, फाइल अब ओपन हो गई है। अच्छा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले A02s का ये मदरबोर्ड है, इसका रिव्यू करवा देता हूँ। सबसे पहले ऊपर आपका बैक कैमरे का 2M का जो कनेक्टर है वो आपके सामने है। उसके एक साइड पे देखें तो आपका सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड, ठीक है। उसके साथ इस साइड पे देखें तो ये आपका PA का 3G 4G ICN नेटवर्क एरिया का VC7643। साथ ये वाला आपका चार्जिंग IC है। उसके साथ ही ये आपके दो मेन एरिया के आईसी हैं, एक आपका सीपीयू और एक आपका ईएमएमसी। ये वाला आपको सीपीयू और ये आपका ईएमएमसी है। साथ इस साइड पे आपके वॉल्यूम की हैं, पावर की, वॉल्यूम अप एंड डाउन। उसके बाद इस साइड पे देखें तो ये आपके एक 3G 4G आईसी दूसरी साइड पे था आपका, इस मोबाइल के इस कॉर्नर पे था, बोर्ड के उस साइड पे। और RFIC और जो 2G IC है वो आपका इस साइड पे है। साथ ही इसके देखें तो ये आपका एक पावर IC है PM8953OVV, ये इसका पावर IC है। उसके साथ अगर नीचे आके देखें तो एक आपका बैटरी कनेक्टर है। उसके साथ आपका BTB जो आपका फ्लेक्स अटैच होती है सब बोर्ड की वो कनेक्टर है। साथ इसका LCD कनेक्टर है, और इस LCD कनेक्टर से ऊपर देखें तो आपका एक लाइट एरिया है। साथ आपका डायोड है, एक आपकी बूस्ट कॉइल लगी हुई है। साथ इस साइड पे आपके दो कनेक्टर हैं बैक कैमरा के, और ऊपर ये छोटा सा IC आपका वाईफाई IC है। अगर ऊपर वाला साइड बात करें तो आपका एक सब माइक है, ठीक, छोटा माइक आपका होता है रिकॉर्डिंग का। एक आपका ये फ्रंट कैमरा का कनेक्टर, और ये आपका एयर स्पीकर के दो पॉइंट है जिसमें आप किसी की आवाज़ रिसीव करते हैं। तो चलिए अब देखते हैं साउंड सिस्टम कैसे काम करता है। सबसे पहले एयर स्पीकर के दो पॉइंट होते हैं, मतलब रिसीवर जिसमें आप किसी की आवाज़ सुनते हैं, ठीक है।
एक आपका माइनस, एक आपका पॉजिटिव। ये दो लाइनें, सबसे पहले माइनस का देखते हैं कि ये लाइन आपको उधर से होके इस कंपोनेंट से इधर से होके इस पॉइंट से अटैच होके इस रजिस्टर से अटैच होके आगे ये दो कैपेसिटर हैं, इनसे अटैच होके ये आपकी जो लाइन है फिर आगे एक रजिस्टर से अटैच होती है, कैपेसिटर से अटैच होती है, अटैच होके ये लाइन जो है आपकी आईसी के इस पॉइंट पे आ जाती है। ठीक है, कौन सा आईसी है? ये वाला आपका पावर आईसी है। दोबारा से देख लें कि ये वाली जो लाइन है ये इधर से होके इस रजिस्टर से होके इधर से होके फिर आपकी डायरेक्ट आपके आईसी के अंदर जा रही है। ठीक है, और इधर से ये आउट होके आपके कहाँ पे जा रही है? माइक पे। क्लियर हो गया? उसके बाद दो आपके ये पॉइंट जो थे रिसीवर के वो आपके क्लियर हो गए। उसके बाद आपका माइक जो आप जिसमें आप आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं, जिसमें आपकी आवाज़ रिकॉर्ड होती है, ये आपका कौन सा कनेक्टर है? बीटीबी कनेक्टर, जो आपका सब बोर्ड के साथ अटैच होता है। ठीक है, माइक NINIP पॉजिटिव, माइक का ये पॉजिटिव पॉइंट है। और दूसरा आपका जो माइक है वो डाटा का पॉइंट है। तो ये आपके बीटीबी कनेक्टर के नीचे से देखें 2 4 6 7 8 और जो 9 पॉइंट है ये आपके माइक के पॉइंट है। इधर से दोनों आउट होते हैं। आउट होने के बाद ये आपके जो एक ये वाली लाइन है आपकी माइक पॉजिटिव की, ये आपकी डायरेक्ट आईसी के अंदर चली गई है, किसी भी कंपोनेंट के साथ अटैच नहीं है, जो कि मुश्किल होता है बाद में इस चीज़ को कवर करना, क्योंकि रास्ते में अगर फ्यूज़ रजिस्टर लगाई जाए तो वो आसानी होती है। तो दूसरी जो उसकी माइक की लाइन है वो एक कैपेसिटर से होके आगे एक और कैपेसिटर है, पैरेलल शेप में है, इधर से होके आपकी ये लाइन आपके आईसी के अंदर इन हो गया। किस आईसी में है? पावर आईसी के अंदर, साउंड आईसी जो है उसके अंदर ये लाइन इन हो गई है। उसके बाद ये आपका बैटरी कनेक्टर साथ ही जो बीटीबी है उसके साथ आपका ये स्पीकर पॉजिटिव और स्पीकर माइनस, ये आपका सब बोर्ड से अटैच हो के फ्लेक्स के ज़रिए आपके मेन बोर्ड पे आया। मेन बोर्ड से पहले ऊपर वाले 3 और नीचे वाले 3, ये तीनों 6 जो पॉइंट है ये आपके साउंड रिंगर के जो पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट है उसके साथ अटैच है। सबसे पहले ये ग्रीन देखें, आपके इस कैपेसिटर से अटैच हुआ पैरेलल में, साथ इस रजिस्टर के साथ अटैच हुआ सीरीज़ में, और ये लाइन आपकी आईसी के अंदर गई। किस आईसी में गई? पावर आईसी के अंदर जो साउंड आईसी है। उसके बाद दूसरी लाइन आपकी ये येलो आपकी इस कैपेसिटर से अटैच हुई, आगे इस रजिस्टर से अटैच हुई, और इधर से होगी ये लाइन आपकी पावर आईसी के अंदर साउंड सिस्टम में चली गई। अभी इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी ओप्पो A54 की साउंड सिस्टम के बारे में, तो उसमें जो आपका साउंड सिस्टम था वो डबल था। एक साउंड आईसी आपका पावर आईसी के अंदर था और एक आपका जो रिंगर है उसके लिए अलहदा से एक साउंड आईसी था, लेकिन इसका वो अलहदा से साउंड आईसी नहीं है, इसमें दोनों आईसी आपके पावर आईसी के अंदर ही हैं। किसी मॉडल में अलग से हो जाते हैं और किसी में दोनों इकट्ठे हो जाते हैं। मोस्टली आपके अलग ही आईसी होते हैं, इकट्ठा आपका बहुत कम चांस होता है कि दोनों आईसी आपके पावर आईसी के अंदर ही हों। तो अभी देखते हैं कि अगर आपके मोबाइल में एयर स्पीकर रिंगर या माइक का मसला बनता है तो आपने उस चीज़ को कैसे ठीक करना है। सबसे पहले आपने इस पॉइंट पे आ जाना है, आपने कूल टेस्टिंग करनी है। कूल टेस्टिंग आपने रेड वायर को ग्राउंड पे रखना है, विदाउट बैटरी एंड चार्ज है, बी पोर्ट डार्ट मोड पे रखना है, आपने रेड वायर को ग्राउंड पे रखना है, ब्लैक आपने इन दोनों पॉइंट के ऊपर लगानी है। तो आपको GR वैल्यू आनी चाहिए। GR वैल्यू कितनी आनी चाहिए? आपने डायोड वैल्यू ओपन की हुई है, डायोड वैल्यू ओपन किए तो आप एयर स्पीकर पे आएँ। ठीक है, जैसे एयर स्पीकर पे आए तो ये दो पॉइंट आपके सामने हैं, एक आपका पॉजिटिव एक आपका माइनस पॉइंट, प्लस एंड माइनस। तो दोनों के ऊपर आपको 0.600 मतलब 0.600 आपको इसके ऊपर GR वैल्यू आनी है जब आपने कूल टेस्टिंग करनी है। जो आपको रीडिंग ये बता रहा है इससे 200 प्लस 200 डाउन आपकी रीडिंग हो सकती है, इतना आप इसमें कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ऊपर चली जाए 600 की जगह पे
900 हज़ार पे चली जाए या 600 की जगह पे आपका 300 200 आ जाता है, तो फिर उस लाइन में ख़राबी होती है, फिर आपने उस चीज़ को देखना है। अगर आपको किसी एक पॉइंट पे रीडिंग नहीं आई, तो एक मिसाल है, इसी पॉइंट के ऊपर आपको पॉजिटिव पॉइंट पे रीडिंग नहीं आई, तो आपने इसके अगले पॉइंट पे आके चेक करना है, फिर इस रजिस्टर पे देखना है, शायद ये आपकी रजिस्टर ओपन हो गई हो। अगर रजिस्टर ओपन हो गया है तो आप इसकी वैल्यू दे के इसको जंपर या इसको रिप्लेस कर दें। उसके साथ आगे इस कैपेसिटर पे देखें, इस कैपेसिटर पे देखें, अगर आपको किसी भी जगह पे रीडिंग नहीं आ रही तो आपने आईसी को फिर उठाना है और रिवोल्व करना है या दोबारा लगाना है, ठीक है। अगर ये लाइन इधर से ब्रेक हो गई है, फिर आपको इधर से माइक्रो जंपरिंग करके आपने इस चीज़ को कवर करना है इधर तक। उसके बाद देखते हैं माइक के 2 पॉइंट। ये आपका बीटीबी कनेक्टर के 8 और 9, 2 4 6 7 8 और जो 9 नंबर पिन है नीचे से, वो आपके माइक के 2 पॉइंट हैं। इन आपने सबसे पहले जीआर वैल्यू देखनी है, ठीक है। जीआर वैल्यू आपको कितनी आनी चाहिए, अपने डायोड वैल्यू पे जाना है। ये आपका बीटीबी कनेक्टर है, बीटीबी कनेक्टर पे आप देखें 2 4 6 2 8, ठीक है, 7। ये 7 आपके जो 8वां और 9वां पॉइंट है, ठीक है, ये 2 वाले पॉइंट है। ये आपके माइक आप आगे नाम लिखा हुआ भी है, ठीक है। तो इनके ऊपर आपका जो एक माइक का डाटा का पॉइंट है, उसके ऊपर आपको 0.571 जीआर वैल्यू आनी है कूल टेस्टिंग में, जब आपने रीडिंग चेक करनी है, ठीक है। उसके साथ जो आपका पॉजिटिव है उसके ऊपर आपको 0.605 आपको जीआर वैल्यू आनी चाहिए। जब आपने कूल टेस्टिंग करनी है, आपने इस चीज़ को ओके करना है। अगर एक मिसाल है आपको इस जगह पे जीआर वैल्यू नहीं आई, तो फिर आपने क्या करना है, इन अगले पॉइंट पे चेक करना है। अगर तो इस लाइन पे, ये जो लाइन आपको नज़र आ रही है, ठीक है, अगर इस लाइन पे आपको जीआर वैल्यू नहीं आई, तो आपको आईसी उठाना पड़ेगा, क्योंकि इसके रास्ते में कोई भी कंपोनेंट नहीं है। अगर ये दूसरी लाइन है तो आप इस कैपेसिटर के ऊपर या इस रजिस्टर के ऊपर आके चेक करें, इस जगह पे जो लगी है। लेकिन अब बोर्ड के ऊपर अभी जब कैप्चर की गई है ये तस्वीर, तो उधर से वो रजिस्टर गायब है, ठीक है। अगर नहीं भी होगी तो फिर आप इस कैपेसिटर से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको रीडिंग आनी चाहिए। अगर एक मिसाल आपको रीडिंग प्रॉपर है लेकिन फिर भी आपका माइक नहीं चल रहा, तो फिर आपने होट टेस्टिंग करनी है। होट टेस्टिंग करके जो आपका पॉजिटिव पॉइंट है उसके ऊपर आपने 1.8 वोल्ट चेक करने हैं। 1.8, 2.0, 1.2 इतने वोल्टेज आपको आने चाहिए। और इसी तरह जो रिसीवर है आपका, अगर कूल टेस्टिंग करने के बाद भी नहीं चलता, रीडिंग आने के बाद भी नहीं चल रहा, तो फिर आपने उसके भी होट टेस्टिंग करनी है, तो आपको उधर 2.5 वोल्ट तक वोल्ट आने हैं। उसके बाद देखते हैं कि रिंगर जो मेन स्पीकर है, आपने सबसे पहले जीआर वैल्यूज़ की देखनी है, ठीक है। जीआर वैल्यू देखने के लिए आपको ये 2 पॉइंट देखने हैं, ठीक है। एक नीचे आपका पॉइंट है और एक आपका ये वाला ऊपर पॉइंट है। तो दोनों के ऊपर देखें 0.501 और 0.501, ठीक है। दोनों के ऊपर आपको सेम जीआर वैल्यू आनी चाहिए। अगर आपको सेम आ रही है 200 प्लस एंड डाउन, उसके बीच में कोई भी आपको रीडिंग आ रही है, तो फिर तो ओके। अगर नहीं आ रही, फिर आपने इसी लाइन को ट्रेसना और ये कहाँ जा रही है, इसका जो अगला कंपोनेंट है, ये रजिस्टर है, ये रजिस्टर है, ठीक है। और दूसरे पॉजिटिव का ये वाली 2 रजिस्टर, एक रजिस्टर है, 2 पॉइंट है। तो किसी भी जगह पे अगर आपको वैल्यू आ जाती है, तो आपने उधर से उस चीज़ को जंपर या बाईपास या आपने वो रिप्लेस करनी है। आपने उसकी वैल्यू देख के कि रजिस्टर कितने किलो किया, कितने ओम किया, तो उसके हिसाब से आपने उसको जंपर करना है। अगर आपका ये रीडिंग आने के बाद भी नहीं चल रहा, तो फिर आपने होट टेस्टिंग करनी है। होट टेस्टिंग आपको वोल्टेज आने चाहिए 2.5 से लेके 5 वोल्टेज के बीच में, कोई भी आपको वोल्ट आएगा तो आपका ये मसला हल हो जाएगा। तो ये एक पूरा साउंड सिस्टम है, ठीक है। आपका जो मॉडल है सैमसंग गैलेक्सी A02s, ठीक है। इसके ऊपर कैसे वर्किंग करनी है वो आपके सामने है। उसके बाद ये जिया आप डायोड वैल्यू आप किसी भी पॉइंट की लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। एक और चीज़ आपका डाउट क्लियर करूँ कि ये आपका एक बोर्ड है, इसकी दूसरी साइड नहीं है, एक ही साइड पे सारा कुछ है। लेकिन अगर आप कंपोनेंट नेम की तरफ डायोड वैल्यू की तरफ आएँ, तो इस बोर्ड के इस साइड पे ये बीटीबी कनेक्टर है और इधर उन्होंने एयर स्पीकर की जीआर वैल्यू बताई है। तो इन्होंने सिर्फ इधर उल्टा करके इधर बताई है। अगर ये बताना चाह रहे तो इधर भी बता सकते थे, ठीक है। लेकिन इधर ये भी चीज़ आ रही थी जिसकी वजह से उन्होंने उस साइड पे शो करा दी है। इस चीज़ की टेंशन नहीं है। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।